So, good morning everyone. As you all know that we have completed the compound curve in the previous class. Today we are going to start with a new topic which is related to your reverse curve. So, reverse curve by definition I have told you that if two curves are formed in opposite direction, okay, as you can see in this diagram there is a curve which is going upside down and there is a curve which is going from down to up. So, this is a reverse curve. So now how to set out a reverse curve and what are the criteria to set out the reverse curve that we will try to study. Okay, so firstly we will write down the notations which are used generally to in your reverse curve. So basically reverse curve, it consists of what this T1, T2 are called as the tangent points. This is a reverse curve. As you can see there is a diagram drawn over here. One more thing, it can be of a same radius, it can be of different radius, okay. And phi is the angle of intersection between the two between the straight lines. So this AB and this BE is the angle which is based graded, is called as the phi. Or if you join this line, connect this line, it will meet at a point F. And if you connect this line, it will meet at a point F, and the angle which has been formed between them is called as the angle phi. Okay, phi 1 is the deflection angle for common tangent. For phi 1 and phi 2 are the angles for your common tangent. So you can see that this is the angle for the common tangent. This BE is the common tangent between these two curves. So phi 1 and phi 2, the angles are between this. R1 and R2 are the radius of the arc. So now how to calculate the parameters which will be required for this particular curve. So what you have to do in this curve is to what? In this, there are two cases when the straights are non-parallel. So that means what? You can see that this AB, when you draw an imaginary line from here, and from this ED, when you draw an imaginary line over here, it is meeting at a certain point. That means they are not parallel to each other. So this is the first case. So in this, the method to solve is different. And in when the both the lines will be parallel to each other, then it will be different. Okay, so firstly we will require what tangent length of the first arc. So tangent length is nothing but your T1B. This we need to calculate, or BF. This two will be T1B and BF will be the same, and it is the same formula which we have been using so far, which is your R10 phi 1 by 2, because the angle over here is phi 1. So we will use phi 1 over here. After that, the tangent length for the second chord, it will be what? FC or T2C. So T2C or FC or CF, R10 phi by 2. Okay, now the common tangent will be the addition of this CF plus your BF. So CF plus BF, that will give you the common tangent. So that will be R10 phi 1 by 2 plus R10 phi 2 by 2. Okay, now the length of first arc, length of the first arc has been given by the simple formula, your pi R phi by 180 degree. Okay, similarly, the length of the second arc will be pi R phi 2 by 180 degree. And chain age is similar. The chain age, if we know the chain age of B, we can find out the chain age of first tangent by minusing this length, T1B. So chain age of B minus what? T1B. That will give you the first tangent point. Then we have to add the curve, first curve length. We will meet, we will get the point, the chain age of point F. Then we will add the curve length of this second curve. That will give you the chain age of second point. Okay. So in this way, you have to solve. This is similar to what we have done previously. The difference will be coming in the next problem, which will be related to when the straights are parallel to each other. But in this case, the straights are not parallel to each other, so you will have to perform some other things. Okay, so first we will try to see the numerical related to this only, then we will start with the straight lines are parallel. Okay, so for first one, you will see the diagram over here. You will see the first problem over here. So example, it is saying that a surveying along the alignment of a road, a magnetic bearing of a line AB, BC and CD are measured. I hope you understand what do you mean by magnetic bearing, because this we have studied about bearings in your surveying one also. AB and BC and CD are measured as 180 degree, 110 degree and 60 degree respectively. The length of BC is 200 meter. The chain age of B is 950 meter. Calculate the necessary data for setting out a reverse curve connecting AB. It is connecting AB and CD by taking BC as the common tangent. So we need to take BC as the common tangent. The radius of the both curves are assumed to be equal. So the radius which are being taken is assumed to be what? Equal.
So how you will draw this curve? First you have to draw is what? First we need to mark this point A. This is your first point A. Okay, now what it is saying that while serving a line, the magnetic bearing of the line AB is what? 80 degrees. So you know that 80 degree will be somewhere here. Okay, after that this is your point B, and it is what? 110 degrees. So that means 110 will be somewhere here. Okay, this is C. C is what? 60 degrees. 60 degree will be somewhere here. Okay, so in this way this is the tangents which has been forming. So over here there is a clear picture over here. So over here you can see that this is the first point AB, which is what? Your 80 degree. Then this is BC, this is 110, this is what? 60 degree. Okay, now what you have to do, that you need to mark the points. T1 will be the first point, B is the second point, F is the second point, C is the second, third point, and last one will be your T2. And when you connect this line, it will be connected one to a certain point which is called as E, that I have shown you in the diagram, and the angle which has been formed is called as a phi. Okay, now as you all know that for calculation we required this deflection angle. So this deflection angle we need to calculate by what? We need to calculate based on certain calculation, that will be based on what? Your 110 minus 180 degree, 180 degree, that will give you your 30 degree. So how it is coming? Oh, see over here, this top angle is what? 80 degree. So this angle, that means this will be similar 80 degree. So one be minus 110 degree with 80 degree, that will give you the angle phi 1. यहाँ से आपका फाइव वन आ रहा है, बिकॉज ये 80 डिग्री है, तो सिमिलरली ये भी कितना होगा? 80 डिग्री होगा, बिकॉज ये स्ट्रेट लाइन ही बन रही है. और 110 में से 80 डिग्री को माइनस करोगे तो बचेगा कितना अपने पास? अपने पास बचेगा 30 डिग्री. तो फर्स्ट वाला एंगल तो आ गया क्लियरली 30 डिग्री. ठीक है, नाउ फाई टू निकालने के लिए क्या कर रहा है? बैक बेरिंग ऑफ बी सी ले रहा है. ठीक है, बैक बेरिंग ऑफ बी सी निकालने की जरूरत पड़ रही है. देखो यहाँ पे आपके पास कौन सा एंगल गिवन है? ये वाला एंगल गिवन है. ठीक है, लेकिन अपने को डिफ्लेक्शन एंगल चाहिए कौन सा? ये वाला. ठीक है, तो अपन क्या करेंगे, पहले ये टोटल एंगल निकालेंगे. मेरे को यहाँ पे एक ड्रॉ करने से नहीं तो आपको कंफ्यूजन होगा. अपने पास ये वाला एंगल है, कितना दिया हुआ था वो एंगल? 60 डिग्री. ये ऐसी कुछ लाइन है वो. ठीक है, ये एंगल है 60 डिग्री का. ठीक है, और ये आपका पॉइंट सी. बैक बेरिंग मतलब क्या होता है? देखो, बैक बेरिंग और बीसी की निकालने की जरूरत क्या है? मतलब इंस्ट्रूमेंट कहाँ पर रखेंगे अपन? इंस्ट्रूमेंट रखेंगे पॉइंट सी पे और बी को मेजर कर रहे हैं. ठीक है, तो जब ये बैक बेरिंग निकालेंगे तो वो कितना रहेगा आपका? जो भी आपका फोर बेरिंग है, ठीक है, उसको 180 में से अपने को माइनस करना पड़ेगा. तो बैक बेरिंग ऑफ बी सी विल बी व्हाट? 180 डिग्री माइनस 110. ये आपकी पहले तो बैक बेरिंग आएगी. तो बैक बेरिंग कितनी हो गई? 110 माइनस कर दिया आपने, तो कितना बचा आपके पास? 70 डिग्री. ठीक है, अब देखो 70 डिग्री जो है वो किसका पार्ट आ गया? ये वाली लाइन. ओके, देखो यहाँ से एक लाइन जा रही है ऐसी, तो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो 70 डिग्री का आ गया. लेट मी चेक. सो ओके, देखो पहले सबसे पहले अपने को क्या करना है, ये बीसी का बैक बेरिंग निकालना है. यहाँ पे अपन ने बैक बेरिंग में शायद गलती कर दी है. बैक बेरिंग ऐसा नहीं आएगा. बैक बेरिंग क्या आना चाहिए आपका? देखो 110 का बैक फोर बेरिंग इसका यहाँ पे 110. तो अपन हमेशा बैक बेरिंग निकालने के लिए अपन क्या करते थे? इफ यू मस्ट हैव रिमेंबर, अपन किया क्या करते थे कि जो भी फोर बेरिंग रहेंगी आपका, उसको बैक बेरिंग से अपन क्या करते थे? फोर बेरिंग है, उसके हेल्प से अपन बैक बेरिंग कैलकुलेट करते थे. तो अपन कैसे कैलकुलेट करते थे? अगर 180 से अगर वो बड़ा है वैल्यू, तो उसको 180 माइनस करेंगे. अगर 180 से कम है तो उसको अपन क्या करेंगे? ऐड करेंगे. तो यहाँ पे अपना जो फोर बेरिंग आ रहा है वो कितना आ रहा है? 110 का आ रहा है. 110 अपन ने माइनस कर दिए थे, प्लस यहाँ पे क्या करना पड़ेगा? 180 डिग्री. तो यहाँ पे आपका
जो आंसर आने वाला है वो कितने आने वाला है, 290। ठीक है, अब देखो ये 290 को अपन कैसे निकालेंगे ये देख लेते हैं। अब 290 में से अपने को ये फाई टू निकालना है, सिर्फ इतना फाई टू चाहिए अपने को, तो अपन कैसे निकालेंगे ये देखो। ये अपने पास लाइन है, ठीक है, ये एंगल जो है वो 60 डिग्री का है, ठीक है, ये जो लाइन है यहाँ पे एक ऐसी लाइन जा रही है जिसका अपने को एंगल चाहिए, थीटा टू रिक्वायर्ड है, ठीक है। अब यहाँ पे अपन देखो, आपको मैं एक चीज़ बता दो, आपने जब बैक बेरिंग निकाला तो बैक बेरिंग मतलब कहाँ से निकली है, नॉर्थ से, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो 290 का है, ठीक है। अब 290 में से अगर अपने को सिर्फ क्या चाहिए, 290 में से अपने को सिर्फ ये वाला पार्ट चाहिए, तो अपन क्या करेंगे, 60 डिग्री को पहले माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो अपन क्या करें, 290 माइनस 60 लिख दो यहाँ पे सबसे पहले, ठीक है। और इसके नीचे में देखो आपके पूरा एक पूरा क्वाड्रेंट बन रहा है, ठीक है, दो क्वाड्रेंट बन रहे हैं, तो वो मतलब क्या होगा, वो कितने का हो गया, 180 डिग्री का, तो प्लस 180 डिग्री उसमें से माइनस करो, यहाँ से आपको आंसर मिल जाएगा फाइव टू का। तो फाइव टू अपना जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, 290 माइनस 180 प्लस 60 करे, उसका जो आंसर आता है वो आता है 50 डिग्री, इसीलिए फाई टू का जो वैल्यू है वो कितना लिया हुआ है, 50 लिया हुआ, ठीक है। होप यहाँ तक समझ में आया होगा आपको, ठीक है। अब उसके आगे का तो क्या है, जो प्रोसेस है वो सिमिलर ही है जो अपन ने प्रीवियस क्लास में किए, ठीक है। अपने पास बी सी का क्या दिया हुआ है, बी सी ओके, बी सी का लेंथ दिया हुआ है क्या इसमें, द लेंथ ऑफ बी सी इज 200 मीटर, हाँ ठीक है। तो ये बी सी का लेंथ तो ऑलरेडी गिवन है, चेन है जो बी गिवन है 950 मीटर का, तो अपन क्या करेंगे, लेट एफ बी द पॉइंट ऑफ रिवर्स ऑफ कर्वेचर, ठीक है। एफ वाला पॉइंट जो है वहाँ पे क्या होने वाला है, रिवर्स होने वाला है कर्वेचर का, ऐसा वाला पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ से अपन क्या करते हैं, आपका बेस्ड ऑन बी सी अपन क्या करेंगे, रेडियस निकालेंगे, ओके। हाँ, यहाँ क्वेश्चन में अपने पास रेडियस गिवन नहीं है, इसीलिए उसने यहाँ पे क्या दिया हुआ है, आपको ये लेंथ दिया हुआ है 200 मीटर का, ठीक है। तो यहाँ पे ये 200 मीटर का जो आपका लेंथ है बी सी का, ये काम आने वाला है रेडियस निकालने के लिए। तो यहाँ पे अपन क्या यूज़ करने वाले हैं, अपने पास बी सी की, बी सी क्या है, कॉमन टेंजेंट है, बी सी कॉमन टेंजेंट कैसे निकलेगा, ये वाला बी एफ प्लस ये सी एफ, ये अपने को दोनों को ऐड करना पड़ेगा, तब जाके क्या निकलेगा आपको, बी सी। तो बी एफ प्लस सी एफ फॉर्मूला क्या है, पहले वाले के लिए आर टेन फाइव वन बाई टू, दूसरे वाले के लिए आर टेन फाइव टू बाई टू, ठीक है। बी सी इज नोन 200, रेडियस क्या कर रहे हैं, वी आर अज्यूमिंग दैट द रेडियस, बिकॉज रेडियस इज नॉट गिवन इन द क्वेश्चन, तो अपन अज्यूम कर रहे हैं कि दोनों का जो रेडियस है वो सेम है, ठीक है। तो रेडियस कॉमन ले लिया अपन ने, आर आर टेन फिफ्टीन टेन ट्वेंटी फाइव, बेस्ड ऑन दिस वैल्यूज कमिंग आउट टू बी 0.7342 आर, और यहाँ से अपन ने क्या करा, अपना रेडियस निकाल लिया, रेडियस निकल गया 272.40। अब अपन क्या करेंगे, फर्स्ट टेंजेंट लेंथ निकालो आपका टी वन बी, ठीक है। टी वन बी क्या आएगा, आर टेन फाइव बाई टू, फाइव वन बाई टू, तो आपका टेंजेंट लेंथ आ गया फर्स्ट वाला, ठीक है। यहाँ से अपन ने क्या किए, आपका फॉर्मूला यूज करे बेस्ड ऑन दैट, टेंजेंट लेंथ निकाले, चेन एज ऑफ टी वन निकालना है, चेन एज ऑफ टी वन कैसे निकालते, इंटरसेक्शन पॉइंट में से जो चेन एज रहता है उसमें से ये जो डिस्टेंस है बी टी वन, वो अपन क्या करेंगे, माइनस कर लेंगे। तो टी वन बी तो ऑलरेडी निकाल चुके थे, तो उसमें से चेन एज माइनस कर लो, 950 माइनस 72.978, 77.03। अब अपने को सेकेंड पॉइंट पे पहुंचने का है, तो सेकेंड पॉइंट के लिए अपने को क्या करना पड़ता है, कर्व का लेंथ जो है उसमें ऐड करना पड़ता है, थर्ड पॉइंट के लिए अगेन इसमें भी कर्व का लेंथ ऐड करना पड़ेगा, उसके लिए अपने को पहले क्या निकालना पड़ेगा, फर्स्ट कर्व लेंथ पाई आर फाई 1/180 डिग्री, यहाँ से निकली आपकी फर्स्ट कर्व लेंथ, चेन एज और एफ निकल गया, चेन एज ऑफ एफ कैसे निकलेगा, चेन एज ऑफ टी वन 877.03, उसमें कर्व लेंथ को ऐड कर लो, ये आपका निकल गया फर्स्ट वाला। सेकेंड कर्व लेंथ निकालना है, सेम फार्मूला पाई आर, यहाँ पे फाई चेंज हो जाएगा, फाई 2/180 डिग्री, ये कितना हो गया 237.71 मीटर। चेन एज ऑफ टी टू निकालना है, तो सेकेंड वाला जो चेन एज ऑफ एफ आया उसमें आपकी सेकेंड कर्व लेंथ को क्या करो, ऐड कर लो, यहाँ से निकल गया सेकेंड वाले का चेन एज, ओके। नाउ लेंथ ऑफ द लॉन्ग कॉर्ड फॉर स्मॉल कर्व,
अगर लॉन्ग बॉर्ड निकालना है ठीक है, तो अपने को ये क्या करना पड़ेगा, ये फॉर्मूला अपन ऑलरेडी देख चुके हैं लॉन्ग बॉर्ड के, और स्टार्टिंग में जब नोटेशंस पढ़ रहे थे तो T1F मतलब क्या होगा, ये वाला पार्ट है देखो, T1 से लेके F, ये जो बीच में अंदर की कॉर्ड होती है सबसे बड़ी वाली, उसको अपन लॉन्ग कॉर्ड बोलते हैं। F से लेके T2 लॉन्ग कॉर्ड किसके लिए होगी, सेकेंड कर्व के लिए। फॉर्मूला क्या है, ट्वाइस आर साइन फाई 1/2, ट्वाइस आर साइन फाई 2/2 ठीक है। यहाँ से अपन ने क्या करे, आपका लॉन्ग कॉर्ड निकाल लिए, यहाँ से अपन ने क्या निकाले, आपका लॉन्ग कॉर्ड निकाले सेकेंड कर्व के लिए, ये सेकेंड के लिए या फर्स्ट के लिए ठीक है। अब सेटिंग आउट ऑफ द कर्व, अब अपने को कर्व निकालना है ठीक है, तो अपन ये कौन से मेथड से कर रहे हैं, लॉन्ग कॉर्ड मेथड से कर रहे हैं, इसीलिए अपन ने लॉन्ग कॉर्ड निकाले। अब अपन क्या करेंगे, लॉन्ग कॉर्ड मेथड में क्या करते थे, दो पार्ट में आपकी कर्व को डिवाइड किया जाता है, तो आपकी पहली कॉर्ड जो आ रही है वो 141.00 की आ रही है, तो इसको दो हाफ में डिवाइड करूंगे, मतलब क्या हो जाएगा, डिवीजन डिवाइड बाई टू, वो हो गया 70.5 का ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ जो निकाली जाती है वो क्या निकाली जाती है, मिड ऑर्डिनेट फॉर्मूला क्या था, आर माइनस एल रूट ऑफ आर स्क्वायर माइनस एल बाय टू द होल स्क्वायर, बेस्ड ऑन दिस फॉर्मूला वी हैव कैलकुलेटेड द मिड ऑर्डिनेट व्हिच इज कमिंग आउट टू बी 9.28 मीटर ठीक है। अब 9.28 मीटर के बाद में अपन क्या करेंगे, आगे की तरफ बढ़ते जाएंगे, कर्व में अपन ने क्या करेंगे, देखो ये कर्व है, बीच वाला पॉइंट निकालिए, अब इसके तरफ बाद में क्या करेंगे अपन, इधर जाएंगे, इसके इधर जाएंगे, इसके बाद इधर जाएंगे, इसके बाद इधर जाएंगे, और फाइनली ये ऐसी देखो 9.28 मतलब क्या मिल गया अपने को, पहला वाला पॉइंट, ये इसका जो डिस्टेंस है 9.28 इसकी हाइट है यहाँ से यहाँ तक की, सेकंड वाला मिलेगा कुछ हाइट, थर्ड वाले की कुछ हाइट मिलेगी, फोर्थ वाले की कुछ हाइट मिलेगी, फिफ्थ वाले की कुछ हाइट मिलेगी, और अल्टीमेटली जब ये सारे पॉइंट को जॉइन करूंगे तो आपको कर्व मिलेगा, एक हाफ हुआ। सिमिलरली सेकेंड हाफ के लिए करना है, इसलिए वो दिखाया नहीं है ठीक है। तो अब देखो ये मिड ऑर्डिनेट निकल गया, ओ मतलब कौन सा आपका मिड ऑर्डिनेट, अब अपन क्या कर रहे हैं, 10 मीटर अपन एक्स्ट्रा ले रहे हैं यहाँ पे लेफ्ट की तरफ, तो ओ 10 हो गया। फॉर्मूला क्या है, अंडर रूट ऑफ आर स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर माइनस आर माइनस ओ ठीक है, इसमें फॉर्मूला कुछ मिसिंग हो गया, ये अंडर रूट में नहीं है, फॉर्मूला गलत हो गया है, ये अंडर रूट में है, ये अंडर रूट में नहीं है ठीक है, तो ध्यान में रखना है, गलती से शायद मिसप्रिंट हो गया उसमें। तो पहला वाला रेडियस आपका आपका 272.40, एक्स ले रहे अपन 10 माइनस 272.40, और पहला वाला जो ऑर्डिनेट आया था वो 9.28 का आया था मिड ऑर्डिनेट, तो सेकंड वाला आ रहा है 9.09। देखो पहले मिड ऑर्डिनेट हमेशा बड़ा आएगा, उसके बाद धीरे धीरे छोटे जाएंगे, तो देखो सबसे टॉप वाला पॉइंट जो रहेगा वो सबसे ज़्यादा ही आएगा, इसके बाद नीचे नीचे धीरे धीरे कम होते जाएंगे ठीक है। तो सेकंड फॉर्मूला 20 के लिए निकाले, फिर 30 के लिए निकाले, फिर 40 के लिए निकाले, 50 के लिए निकाले, 60 के लिए निकाले, और लास्ट वाला डायरेक्टली उसको आपके लास्ट वाले पॉइंट से ज्वाइन कर दिया। 60 70 के ऊपर क्यों नहीं जा रहे, बिकॉज देखो आपकी जो कर्व की लेंथ है वो कितनी है, आधी कर्व की लेंथ जो है वो 70 की है, 70.5 की, तो 70.5 तक ही जाना है, उससे ऊपर नहीं जाना है, 60 के बाद में डायरेक्टली अपन क्या कर रहे हैं, लास्ट वाले पॉइंट से उसको मिलाने वाले, इसलिए आपकी कर्व कंप्लीट हो गई। जैसा अब आपने लेफ्ट में किया वैसे ही अपन क्या करेंगे, राइट में भी करेंगे ठीक है। द ऑफसेट्स फॉर द राइट हाफ आर सिमिलर टू दैट ऑफ लेफ्ट हाफ, ये अपन लेकिन किसके लिए करें, सिर्फ एक कर्व के लिए करें, पहली वाली कर्व के लिए। सिमिलरली आपको क्या करना पड़ेगा, सेकेंड कर्व के लिए भी करना पड़ेगा ठीक है। तो अगर पेपर में बोलता है डिपेंडिंग अपॉन, अगर आपका रिटर्न एग्जाम होते हैं किस मतलब क्या कितने मार्क्स के लिए अगर पूछता है वो क्वेश्चन, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितना आपको उसमें सॉल्व करना ठीक है। यहाँ पे आपका जो फर्स्ट मेथड है रिवर्स कर्व से रिलेटेड वो कंप्लीट हो गया, विच इज वन द स्ट्रेट्स आर नॉट पैरेलल ठीक है। ये रिमेंबर, ऑलवेज रिमेंबर दिस, देर आर टू केसेस इन योर रिवर्स कर्व, वेन द स्ट्रेट्स आर नॉट पैरेलल, मतलब स्ट्रेट पैरेलल्स मतलब नहीं, मतलब क्या है, ये जो आपके टैंजेंट्स है फर्स्ट वाली टैंजेंट और ये लास्ट वाली टैंजेंट है वो एक पॉइंट पे जाके इंटरसेक्ट हो जा रही है ठीक है। और दूसरा केस कौन सा होगा, वेन बोथ आर पैरेलल, जहाँ पे वो एक दूसरे से कोइंसाइड नहीं करने वाली है, ऐसे केस में वेन द स्ट्रेट लाइन्स आर कॉल्ड एज वेन द स्ट्रेट लाइन्स आर पैरेलल ठीक है। तो ये दो केसेस है, अब देखो सेकेंड वाला केस देख लेते हैं, व्हेन द स्ट्रेट्स आर पैरेलल, अब यहाँ पे आपको डायग्राम समझने की ज़रूरत है बिकॉज ये टोटली डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, इसके लिए डायग्राम आपको समझना ज़रूरी है, बिकॉज डायग्राम नहीं समझेंगे तो आपको सॉल्व करना नहीं आएगा ठीक है। तो पहले अपन देख लेते हैं क्या क्या नोटेशंस है, पी क्यू एंड आर एस आर द टू पैरेलल लाइंस एट अ डिस्टेंस वाई अपार्ट ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो एक पी क्यू लाइन है, एक आर एस लाइन है, और जो एट अ डिस्टेंस ऑफ वाई है, एक वाई की दूरी पे है एक दूसरे से ठीक है। नेक्स्ट वाला क्या है,
इट इज रिक्वायर्ड टू कनेक्ट लाइन पी क्यू एंड आर एस बाय रिवर्स कर्व ऑफ इक्वल रेडियस। तो अपने को ये दोनों लाइन के बीच में एक रिवर्स कर्व करना है, ठीक है, इक्वल रेडियस का। लाइन ए बी इज ड्रॉन पैरेलल टू पी क्यू और आर एस थ्रू पॉइंट सी। लाइन ए बी इज ड्रॉन पैरेलल, ए बी वाला जो लाइन है, हाँ यहाँ पे देखो ए बी वाला जो लाइन है वो अपन ने क्या करे पैरेलल ड्रॉ कर ली किसको, पी क्यू के या फिर आर एस से, आप बोल सकते हो दोनों से, ठीक है। नाउ आर इज द कॉमन रेडियस सी। अब देखो आर क्या है, यहाँ पे जो डायग्राम दिख रहा है इनका जो रेडियस बन रहा है, यहाँ पे कर्व बनाया अपन ने, ये दो पॉइंट्स थे आपके, दो पैरेलल लाइन है, अंदर में जो रेडियस बन रहा है उसको अपन ने आर दे दी, इसका जो रेडियस बन रहा है उसको आर दे दी, ठीक है। इसके अंदर जो एंगल बनेगा उसको फाइव बोलेंगे, इसके अंदर जो एंगल बनेगा उसको फाइव बोलेंगे, ठीक है। टी वन एंड टी टू आर कॉल्ड एज द टैंजेंट पॉइंट्स, ठीक है। टी वन जहाँ से कर्व आपकी पहली स्टार्ट हो रही है टी वन, और जहाँ पे खत्म हो रही है टी टू, नीचे वाला जो कर्वेचर वाला पॉइंट है वो सी है। फाई इज द एंगल सबटेंडेड बाई द सेंटर, फाई इक्वल्स टू वर्ड द एंगल सबटेंडेड बाई द सेंटर ऑफ द कर्व। अब ये जो फाई है जहाँ पे सेंटर ऑफ द कर्व बन रही है उसको अपन सस्पेंड कर रहे हैं, उसको अपन फाई बोल दे रहे हैं, ठीक है। टी वन टी टू इक्वल्स टू वर्ड द एल लेंथ ऑफ, देखो टी वन टी टू जो है ये टी वन से लेकर टी टू तक का है, उसको अपन रिप्रेजेंट कैसे कर रहे हैं, एल से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। द लेंथ ऑफ द लाइन ज्वाइनिंग टी वन एंड टी टू, ओके। एक्स इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन टी वन एंड टी टू, एक्स जो है वो टी वन और टी टू के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। वाई इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन वॉट लाइन पी क्यू एंड आर एस, पी क्यू और आर एस के बीच का जो डिस्टेंस है वो वाई। तो देखो ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस एक्स है, ये वर्टिकल डिस्टेंस जो है वाई है, यहाँ से यहाँ तक जब आप ज्वाइन कर रहे हो ये टी वन से टी टू तक, उसको अपन एल बोल रहे हैं, ठीक है। ये सारे नोटेशन आपको पता रहना चाहिए, बिकॉज उसके बगैर वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होने वाला है, ठीक है। अब अपन इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखो लॉन्ग कॉर्ड फॉर फर्स्ट कर्व, ठीक है। अब फर्स्ट कर्व अपन पहली वाली कौन सी है, ये वाली। अब लॉन्ग कॉर्ड मतलब क्या हो गया, इसमें देखो यहाँ पे दो टैंजेंट्स कौन सी बन रही है ये समझना आपको जरूरी है। यहाँ एक बन रही है, यहाँ एक बन रही है, देखो ये एक लाइन बन रही है और ये एक लाइन बन रही है। तो अपन क्या बोलेंगे, टी वन सी, या फिर उसमें देखो लॉन्ग कॉर्ड बोल रहा है, लॉन्ग कॉर्ड तो लॉन्ग कॉर्ड में अपने को डायरेक्टली टैंजेंट्स की जरूरत नहीं पड़ती है। तो लॉन्ग कॉर्ड मतलब क्या होता है आपका, ये जो सबसे बड़ी कॉर्ड आने वाली है कर्व के अंदर में, तो टी वन सी ये आपकी पहली लॉन्ग कॉर्ड रहेंगी, सेकेंड वाली टी टू सी रहेंगी। तो लॉन्ग कॉर्ड का फॉर्मूला तो गिवेन है अपने पास, ट्वाइस आर साइन फाइव बाई टू, वैसे ही सेकेंड वाले के लिए ट्वाइस आर साइन फाइव बाई टू से अपने को सेकेंड वाली निकल जाएंगी। अब जब ये दोनों को अगर अपन ज्वाइन कर लेंगे, देखो टी वन सी और टी टू सी अल्टीमेटली वो क्या बन रही है, एल बन रहा है, ठीक है। तो टी वन प्लस टी टू को जब ज्वाइन करूंगे अब वो क्या बनने वाला है, एल बनने वाला है। तो यहाँ पे देखो ट्वाइस आर साइन फाइव बाई टू, ट्वाइस आर साइन फाइव बाई टू, तो ट्वाइस आर साइन फाइव बाई टू प्लस ट्वाइस आर साइन फाइव बाई टू, जब इनको आप ऐड करोगे तो वो बनेगा फोर आर साइन फाइव बाई टू, ओके। अब नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं क्या बोल रहा है। कंसिडर करने का है अपने को ट्राइंगल टी वन टी टू के, ये देखो टी वन टी टू एंड के। सपोज यहाँ कोई कोई पॉइंट है जिसको अपन मार्क कर दे रहे हैं आज के, ठीक है, मेंशन नहीं है वहाँ पे। अब देखो यहाँ पे ऐसा एक ट्राइंगल बन रहा है टी वन टी टू के, मैं अलग से ड्रॉ कर देता हूँ तो कन्फ्यूजन होगा आपको। टी वन टी टू के अंदर में जो एंगल बन रहा है उसको अपन बोल रहे हैं फाइव बाई टू, ओके। अब अपन यहाँ पर क्या अप्लाई करने वाले हैं, अपना रूल अप्लाई करने वाले हैं विच इज योर साइन फाइव बाई टू। साइन का अपन रूल अप्लाई करने वाले हैं, देखो ये जो डिस्टेंस है वो कौन सी होगी वाई, ये जो डिस्टेंस होगी वो होगी एक्स, ये जो डिस्टेंस होगी वो होगी एल। तो अपन साइन फाइव बाई टू अगर अप्लाई करते हैं वो कह रहे हैं आपको परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, सो दैट विल बी योर वाई बाय एल। ये फॉर्मूला यूज किया उसने वाई बाय एल, ओके, ठीक है। अब वाई बाय एल में यहाँ पे अपन क्या पुट कर रहे हैं, देखो यहाँ पे वाई बाय एल की जगह अपन यहाँ पे देखो साइन फाइव बाई टू की जगह अपन क्या पुट कर रहे हैं, तो यहाँ पे अपन अल्टीमेटली पुट क्या कर रहे हैं, देखो साइन फाइव बाई टू क्या होता है अपना वाई बाय एल होता है। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला आया था अपने पास एल का फोर आर साइन फाइव बाई टू, तो साइन फाइव बाई टू को अपन रिप्लेस करेंगे वाई बाय एल से, तो यहाँ पे फोर आर क्या हो जाएगा इंटू वाई बाय एल, ठीक है। एल वहाँ पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो गया एल स्क्वायर, बचता क्या अपने पास फोर आर वाई, ठीक
ठीक है, एल स्क्वायर हटाने के लिए अपन एल इक्वल्स टू अंडर रूट ऑफ 4 RY लिख देंगे, ठीक है, ये अपने को एल निकालने के लिए काम आ गया, ठीक है। तो अगर आपको लेंथ कैलकुलेट करना है वहाँ से मतलब, तो ये फॉर्मूला अपन यूज करने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन टी वन ए, ठीक है, टी वन ए, नेक्स्ट पॉइंट ओ टी वन, अच्छा हाँ, अब देखो ये टी वन ए अगर आपको निकालना है तो टी वन ए कैसे निकलेगा, आपको ये टोटल जो लेंथ है ओ से लेके टी वन तक का, उसमें से अपने को क्या करना पड़ेगा, ओ से लेके टी वन तक से अपन ओ वन ए वन माइनस करेंगे। देखो ये टी वन ए अगर आपको चाहिए, उससे के लिए आपको क्या लगेगा, ओ टी वन में से ओ वन ए को माइनस करना पड़ेगा। तो अपने पास सारी चीज़ें है कि अवेलेबल, अपन देख लेते हैं। देखो टी वन ओ टी वन मतलब क्या हो गया, ओ वन से लेके टी वन तक का तो ये रेडियस ही है, ठीक है, तो इसको रेडियस लिख दो बराबर, करेक्ट है। नाउ ओ वन ए इक्वल्स टू वर्ड आर कॉस फाइव, अब ये आर कॉस फाइव कैसे आ रहा है, यहाँ पे अपने को उसके लिए ये डायग्राम को अपने को समझना पड़ेगा, ओ वन ए, ठीक है। तो ओ वन ए के लिए यहाँ एक डायग्राम कंसिडर करो, ये ए वाला पॉइंट है, ये सी वाला पॉइंट है, ये ओ वन वाला पॉइंट है, ठीक है, अंदर जो एंगल बन रहा है वो 5 होगा, ठीक है। क्या लिया उसने, कॉस लिया, ठीक है, कॉस देख लेते कॉस कैसा होता है। ये क्या था आपका, ठीक है, अब यहाँ पे देखो आप, ये जो है वो वाला पार्ट क्या, रेडियस हो गया आपका, ठीक है, ये वाला ओ वन ए अपने को चाहिए, ठीक है, ये हो गया आपका 5, ठीक है। तो कॉस अपने अगर अप्लाई करेंगे तो पहले मैं थोड़ा सा रफ कर देता हूँ, कंफ्यूजन होगा आप लोगों को, ओके काफी है इतना। देखो कॉस अप्लाई करना है, कॉस फाइव, कॉस फाइव क्या हो जाएगा, देखो कॉस फाइव विल बी व्हाट, बेस अपॉन हाइपोटेनस। अब बेस अपन क्या ले रहे हैं, अपने को बेस इसको कंसिडर करो, ये निकालना है अपने को, तो ओ वन ए इज योर बेस, हाइपोटेनस इज नथिंग बट योर आर, ठीक है। तो ओ वन ए विल बी व्हाट, आर कॉस फाइव, ठीक है। अब शायद आप लोगों को समझ में आया होगा कि ये आर कॉस फाइव कहाँ से निकाला उसने, आर कॉस फाइव, तो ये अपने पास फॉर्मूला बन गया, टी वन ए निकालने के लिए आर कॉमन निकालो 1 - cos φ, टी टू भी सिमिलरली वहाँ से भी वैसे ही होने वाला है, ठीक है। अब ये जब दोनों को ऐड करेंगे तो अल्टीमेटली क्या बनेगा, वाई बन जाएगा। देखो ये डिस्टेंस निकाला आपने टी वन ए, और यहाँ से निकालेंगे टी टू भी, दोनों को ऐड करेंगे तो क्या मिल जाएगा, वाई मिल जाएगा बराबर। और एक्स निकालना है, एक्स कैसे निकलेगा आपका, ए बी निकालना है टोटल, तो ए बी कैसे निकलेगा, इसमें ए बी किस तरीके से निकाला था उसने, आर साइन फाइव और आर साइन फाइव, सी ए निकाल रहा है और सी बी निकाल रहा है। तो देखो यहाँ पे जैसे अपन ने ये अप्लाई किए थे वैसे अपन क्या करेंगे, इसमें अपन साइन रूल अप्लाई करेंगे, साइन फाइव वो क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर, अपन परपेंडिकुलर ये चाहिए अपने को, ए सी को कंसिडर करो, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर अपॉन वॉट, हाइपोटेनस, हाइपोटेनस तो आर है, क्या बनेगा, ए सी का फॉर्मूला आर साइन फाइव, वैसे ही इधर के लिए भी आर साइन फाइव बनेगा फॉर्मूला, दोनों को ऐड करेंगे तो आपका मिल जाएगा 2 r 5। अब देखो ये सारी चीज़ें अपने को क्या करना पड़ेगा, कर्व को सेट आउट करने के लिए ये सारी चीज़ों की जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है, इनको अपने को निकालना पड़ेगा तभी जाके आपकी जो कर्व है वो सेट आउट होंगी। इसीलिए मैंने पहले आपको ये डेरिवेशन समझाया, बाद में अपन अब न्यूमेरिकल की तरफ चलते हैं, छोटा सा ही न्यूमेरिकल है, शॉर्ट में अपन समझ लेंगे उसको क्या होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, रिवर्स कर्व इज टू बी सेट आउट टू कनेक्ट टू पैरेलल रेलवे लाइन, तो यहाँ पे देखो क्लियरली मेंशन है कि टू पैरेलल रेलवे लाइन है, तो उनके लिए अपने को सेकेंड वाला ही प्रॉब्लम यूज करना है, 30 मीटर अपार्ट, द रेडियस बिटवीन द टैंजेंट पॉइंट इज 150 मीटर, तो रेडियस जो दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, 150 मीटर का है, बोथ द आर्क हैव द सेम रेडियस, सॉरी टैंजेंट पॉइंट का जो डिस्टेंस है वो बोल रहा है 150 मीटर का है, बोथ आर्क इज हैविंग सेम रेडियस, द कर्व इज सेट आउट बाय द मेथड ऑफ ऑर्डिनरी फ्रॉम लॉन्ग कॉर्ड टेकिंग पेग इंटरवल ऑफ 10 मीटर, 10 इंटरमीटर, 10 मीटर का पेग इंटरवल लेने का, कैलकुलेट ऑल द नेसेसरी डेटा फॉर अ कर्व, ठीक है। तो सबसे पहले तो ड्रॉ कर लो आपकी दो पैरेलल लाइन, ए बी हो गई, यहाँ से एक लाइन हो गई सी डी हो गई, यहाँ पे अपने ड्रॉ कर लिया, देखो ऐसा कर्व बना दिया अपने, टी वन एफ टी टू, ठीक है, इनके नोटेशंस मार्क करना जरूरी है बिकॉज अदरवाइज समझ में नहीं आएगा,
अब पहली चीज अपन क्या कैलकुलेट करने वाले हैं इसमें, देखो सबसे फर्स्ट थिंग विच विल बी रिक्वायर्ड इज व्हाट, वी नो दैट टी वन टी टू इक्वल्स टू व्हाट, टी वन एफ प्लस टी एफ टू। ये जो टोटल लेंथ होती है टी वन से लेके टी टू तक, इसको अपने को क्या करना पड़ेगा, टी वन एफ होता है और ये टी टू एफ होता है। फॉर्मूला क्या है, आर ट्वाइस आर साइन फाइव बाई टू, ट्वाइस आर साइन फाइव बाई टू, तो फोर फोर आर साइन फाइव बाई टू बन गया। ठीक है, अब यहाँ पे टी वन टी टू का जो वैल्यू है वो तो अपने वो क्वेश्चन में ही गिवन था कि उनके बीच का जो डिस्टेंस है 150 मीटर का, तो 150 यहाँ पे मेंशन कर दो। ठीक है, फोर आर रेडियस पता नहीं है बिकॉज, अब यहाँ पे साइन फाइव बाई टू अपन क्या ले रहे हैं, यहाँ पे देख लो थर्टी बाई वन फिफ्टी कहाँ से आ रहा है, 30/150। ये देखो यहाँ पे अपने पास ये जो डायग्राम है देखो, ऐसा कर्व बनेगा, ये 30, दिस विल बी योर 150। ठीक है, तो साइन 5/2 अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, सम परपेंडिकुलर अपन हाइपोटेनस, तो 30/150 इसको अपन क्या कर रहे हैं, 30/150 से रिप्लेस कर दे रहे, साइन 5/2 को अपन रिप्लेस किए 30/150। ठीक है, तो यहाँ पे अपना बचता क्या है, 4R × 30 × 150, तो यहाँ से अपन क्या कर सकते हैं, इजिली रेडियस कैलकुलेट कर सकते हैं 187.5। ठीक है, अब यहाँ पे साइन 5/2 में 30/50 से अपन क्या कर सकते हैं, आपका फाई एंगल भी निकाल सकते हैं, तो साइन 5/2 इक्वल्स टू 30/50 0.2 आता है, इसको इधर जाकर मल्टीप्लाई करो, फाई का आ गया 23 डिग्री 0 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, नाउ हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस टी वन टी टू निकालना है, तो जी एच देखो यहाँ पे अपने पास ये लेंथ तो आ गया है, अपने को तीन ही चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, मैंने अभी बताया था आपको इसमें क्या की ज़रूरत पड़ रही है। एक तो आपको एल निकालना है, ठीक है, एल अपने पास निकल गया, एक एक्स निकालना है, एक वाई निकालना है। तो अपने पास देखो वाई क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है, एल आपने अभी कैलकुलेट कर लिया, बचता क्या है अपने पास, सिर्फ एक्स एक्स निकालना बचा रह गया, तो वो अपन आखिरी में निकाल लेते हैं। तो ये डिस्टेंस निकालना है, फॉर्मूला अपना ने लिखा दे अभी कि जी एफ प्लस क्या करना पड़ेगा एफ एच, तो फॉर्मूला क्या था, आर साइन फाइव और ये भी आर साइन फाइव, दोनों को ऐड कर लिए, पुट करने के बाद तो अपने को वाली आ गई 146.52। 146.52 आ गई, अब 146.52 अपन क्या करेंगे, दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, रिवर्स कर्व इज सिमेट्रिकल सो लॉन्ग कर्व ऑफ ईच कर्व इज टी वन एफ इक्वल्स टू टी टू एफ इक्वल्स टू व्हाट, 79। मतलब क्या है, देखो ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का आ गया, अब इसके बाद में हाँ, अब यहाँ पे देखो कि अपने पास टी वन एफ अपने को निकाल सकते हैं, अपन टी टू एफ भी निकाल सकते हैं। फॉर्मूला क्या था, ये फॉर्मूला है अपने पास ट्वाइस आर साइन फाइव बाई टू, तो यहाँ पे वैल्यू पुट करने का और आपका जो लॉन्ग कॉर्ड है वो निकालने का। तो सपोज अप्रॉक्सीमेटली आपकी जो लेंथ आ रही है वो 75 आ गई, आप लोग कैलकुलेट करके देख लेना एक बार कि 75 आती है कि नहीं आती है। अब बिकॉज दोनों भी सेम रेडियस की है तो दोनों में भी सेम ही रेट आपका आएगा, सेम ही लॉन्ग कॉर्ड आने वाली है। ठीक है, 75 को अपन क्या करेंगे, अब दो पार्ट में अपन डिवाइड कर लेंगे। ठीक है, 75 को आपने क्या किया, डिवाइड कर लिया। ठीक है, 75 का हाफ कितना होता है आपका, एल बाई टू करेंगे तो 37.5। अब मिड ऑर्डिनेट मेथड से अपन निकालना चालू करेंगे, तो मिड ऑर्डिनेट के सबसे सेंटर वाला पॉइंट का पहले फॉर्मूला आर माइनस अंडर रूट ऑफ आर स्क्वायर माइनस एल बाई टू, तो ये अपने पास वैल्यू वाली 3.78। फिर अपन क्या करेंगे, 10 10 आगे की तरफ बढ़ते जाऊँ, तो ये 10 निकाले, 20 निकाले, 30 निकाले और लास्ट में 0 में ऐड कर दिए। इस तरीके से ये निकालना है। ठीक है, और सिमिलरली आपको राइट हैंड साइड के लिए करना है और ये दोनों कर्व के लिए सेम ही रहने वाला है। ठीक है, तो इस तरीके से ये रिवर्स कर्व अपन ने कंप्लीट की है। नेक्स्ट क्लास में अपन जब भी चालू होंगे नेक्स्ट वाला पार्ट स्टार्ट करेंगे जो कि रहेगा आपके वर्टिकल कर्व से रिलेटेड। ओके, थैंक यू सो मच।